होगनीत जी, आपका कॉल मिस हो जाएगा। प्लीज़ आप कॉल को रिसीव कर लीजिए। कॉल मत मिस होने दीजिए। होगनीत जी, आपका कॉल बहुत देर से बज रहा है। पिक अप द कॉल। आपका भैया बहुत देर से आपको कॉल कर रहे हैं होगनीत जी। आप प्लीज़ जल्दी जाकर आप कॉल को रिसीव कर लीजिए, ना तो कॉल कट जाएगा। होगनीत जी, जहाँ पे हैं आप 1 मिनट जल्दी समय निकालिए और जल्दी जाकर आप कॉल को रिसीव कर लीजिए। जल्दी ही कॉल रिसीव करिए। कोई कॉल कर रहे हैं आपको।